ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਮੇਰੇ ਹਿੱਸੇ ਬੜੀ ਹੀ ਖੁਸ਼ਗਵਾਰ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਲੱਗੀ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਬੀਤੇ 3 ਦਿਨਾਂ ਵਿੱਚ ਨਿਰੰਤਰ ਚੱਲ ਰਹੇ ਇਸ ਗਿਆਨ ਦੇ ਪ੍ਰਵਾਹ ਨੂੰ ਕੁਝ ਸ਼ਬਦਾਂ ਵਿੱਚ ਸਮੇਟ ਕੇ ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਸਨਮੁਖ ਪੇਸ਼ ਕਰਾਂ। ਜਿੱਥੇ ਬੜਾ ਜੋਖਮ ਭਰਿਆ ਕੰਮ ਹੈ, ਬੜਾ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਵਾਲਾ ਵੀ, ਉੱਥੇ ਖੁਸ਼ਗਵਾਰ ਇਸ ਲਈ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਕਿ ਜ਼ਾਹਿਰ ਹੈ ਹਰੇਕ ਸੈਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਥੇ ਬੈਠੇ ਸਾਰੇ ਸਰੋਤੇ ਹਾਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕੇ ਹੋਣਗੇ। ਹੋ ਸਕਦਾ ਕੋਈ ਇੱਕ ਅੱਧ ਸੈਸ਼ਨ ਮੈਂ ਵੀ ਉਨੀ ਇਕਾਗਰਤਾ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾ ਮਾਣ ਸਕਿਆ ਹੋਵਾਂ ਜਿਵੇਂ ਬਾਕੀ ਸਾਰੇ ਸੈਸ਼ਨ ਮਾਣੇ, ਪਰ ਇਸ ਮੁਕਾਮ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚ ਕੇ ਇਹ ਲਾਜ਼ਮੀ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਹਰੇਕ ਸੈਸ਼ਨ ਵਿੱਚ ਨੇਪਰੇ ਚੜ੍ਹੀ ਕਾਰਗੁਜ਼ਾਰੀ ਨੂੰ ਵਿਚਾਰਿਆ ਜਾਵੇ। ਆਮ ਤੌਰ 'ਤੇ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀਆਂ ਵਿੱਚ, ਹੋਰ ਅਕਾਦਮਿਕ ਅਦਾਰਿਆਂ ਵਿੱਚ ਇਸ ਕਿਸਮ ਦੇ ਰਾਸ਼ਟਰੀ ਅੰਤਰਰਾਸ਼ਟਰੀ ਸੈਮੀਨਾਰਾਂ ਨਾਲ ਵਾਹ ਤਾਂ ਪੈਂਦਾ, ਪਰ ਇਹ ਗੱਲ ਦੇਖਣ ਵਿੱਚ ਅਕਸਰ ਆਈ ਹੈ ਕਿ ਜਿੰਨੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਇੱਥੇ ਆਖਰੀ ਸੈਸ਼ਨ ਵਿੱਚ ਦਿਸ ਰਹੀ ਹੈ, ਇੰਨੀ ਉੱਥੇ ਹਰੇਕ ਸੈਮੀਨਾਰ ਦੇ ਆਰੰਭਲੇ ਸੈਸ਼ਨ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਪਰ ਅਖੀਰ ਉੱਤੇ ਕਦੇ ਵੀ ਇੰਨੀ ਭਰਵੀਂ ਹਾਜ਼ਰੀ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੀ। ਔਰ ਇੱਥੇ ਸਿਰਫ ਪਹਿਲੇ ਅਤੇ ਆਖਰੀ ਸੈਸ਼ਨ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਬਲਕਿ ਹਰੇਕ ਸੈਸ਼ਨ ਵਿੱਚ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹ ਹਾਜ਼ਰੀ ਨਿਰੰਤਰ ਨਿਭੀ ਹੈ। ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਸੱਜਣ ਲਗਾਤਾਰ ਇਸ ਹਾਜ਼ਰੀ ਵਿੱਚ ਵਿਦਮਾਨ ਰਹੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪੂਰੀ ਇਕਾਗਰਤਾ ਦੇ ਨਾਲ, ਪੂਰੀ ਜਗਿਆਸਾ ਨਾਲ ਹਰੇਕ ਵਿਦਵਾਨ ਦੇ ਵਿਚਾਰ ਸੁਣੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਪ੍ਰਤੀ ਆਪਣੇ ਸ਼ੰਕੇ ਨਿਵਰਤ ਕਰਨ ਲਈ ਸਵਾਲ ਵੀ ਉਠਾਏ ਨੇ। ਔਰ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਸਾਰੇ ਸੈਸ਼ਨਾਂ ਦੀ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਉਹ ਸਵਾਲਾਂ ਜਵਾਬਾਂ ਦਾ ਸੈਸ਼ਨ ਸੀ ਜਿਹਨੇ ਸੰਵਾਦ ਨੂੰ ਅਗਾਂਹ ਤੋਰਿਆ, ਪਖਾਇਆ। ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਗੋਸ਼ਟ ਦੀ ਪਰੰਪਰਾ ਨਾਲ ਜੋੜਿਆ, ਔਰ ਉਹ ਗੋਸ਼ਟ ਦੀ ਪਰੰਪਰਾ ਤਾਂ ਹੀ ਨੇਪਰੇ ਚੜ੍ਹਦੀ ਹੈ ਜੇ ਅਸੀਂ ਇਸ ਕੌਲ 'ਤੇ ਪਹਿਰਾ ਦੇ ਸਕੀਏ ਕਿ ਜਬ ਲੱਗ ਦੁਨੀਆ ਰਹੀਏ ਨਾਨਕ, ਕਿਛ ਸੁਣੀਏ ਕਿਛ ਕਹੀਏ, ਭਾਲ ਰਹੇ ਹਮ ਰਹਿਣ ਨਾ ਪਾਇਆ, ਜੀਵ ਤਿਆਂ ਮਰ ਰਹੀ ਹੈ। ਸੋ ਕੁਛ ਕਹਿਣ ਅਤੇ ਸੁਣਨ ਦੀ ਪ੍ਰਕਿਰਿਆ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਪੇਸ਼ੈਂਸ ਹੋਣੀ ਬੜੀ ਲਾਜ਼ਮੀ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ ਅਕਸਰ ਕਿਸੇ ਇੱਕ ਧਿਰ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਖੁੱਸ ਜਾਏ ਅਤੇ ਫਿਰ ਉਹ ਸੈਮੀਨਾਰ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦਾ। ਔਰ ਮੈਂ ਪ੍ਰਬੰਧਕਾਂ ਨੂੰ ਉਚੇਚੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਇਸ ਗੱਲ ਦੀ ਮੁਬਾਰਕਬਾਦ ਦੇਣਾ ਕਿ ਅੰਤਲੇ ਛਿਣ ਤੱਕ ਉਹ ਸਹਿਣਸ਼ੀਲਤਾ ਇਸ ਸੈਮੀਨਾਰ ਦਾ ਸ਼ਿੰਗਾਰ ਰਹੀ ਹੈ। ਔਰ ਕਿਸੇ ਵੀ ਵਿਅਕਤੀ ਨੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਵੀ ਥਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਨਾ ਲੱਜਿਤ ਮਹਿਸੂਸ ਕੀਤਾ, ਨਾ ਅਪਮਾਨਿਤ, ਬਲਕਿ ਜਿਹੜੇ ਪੇਪਰ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲੇ ਵੀ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਮੰਨਿਆ ਕਿ ਉਹ ਜਗਿਆਸੂਆਂ ਤੋਂ ਕੁਝ ਸਿੱਖ ਕੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਔਰ ਜ਼ਾਹਿਰ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਇਸ ਸਾਰੀ ਪ੍ਰੋਸੀਡਿੰਗ ਨੂੰ ਕਿਤਾਬੀ ਰੂਪ ਦੇਵਾਂਗੇ ਤਾਂ ਇਹ ਪਰਚੇ ਉਹਨਾਂ ਦੁਆਰਾ ਰੀਰਾਈਟ ਕਰਕੇ ਭੇਜੇ ਜਾਣਗੇ ਤਾਂ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੋਰ ਸੁਚੱਜੇ ਢੰਗ ਨਾਲ ਪਾਠਕਾਂ ਦੇ ਸਨਮੁੱਖ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕੇ। ਸੋ ਸੰਖੇਪ ਵਿੱਚ ਜੋ ਰਿਪੋਰਟ ਮੈਂ ਲਿਖੀ ਹੈ ਇਹਦਾ ਅੱਖੀ ਡਿੱਠਾ ਹਾਲ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਾ ਜਾਣਦੇ ਹੀ ਹੋ, ਪਰ ਫਿਰ ਵੀ ਇਸ ਕਾਰਵਾਈ ਨੂੰ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਸਾਹਮਣੇ ਰੱਖਣਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਸਾਡੇ ਰਿਕਾਰਡ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਬਣ ਸਕੇ। ਜਵੱਦੀ ਟਕਸਾਲ ਦੇ ਸੰਸਥਾਪਕ ਸੰਤ ਬਾਬਾ ਸੁੱਚਾ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਤੋਂ ਵਰਸਾਈ ਗੋਸ਼ਟ ਪਰੰਪਰਾ, ਤੰਤੀ ਸਾਜ਼ਾਂ ਅਤੇ ਨਿਰਧਾਰਿਤ ਰਾਗਾਂ ਵਿੱਚ ਗੁਰਬਾਣੀ ਗਾਇਨ ਦੀ ਅਮੀਰ ਪਰੰਪਰਾ ਨੂੰ ਪੁਨਰ ਸੁਰਜੀਤ ਕੀਤਾ। ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀਆਂ ਅਤੇ ਹੋਰ ਅਕਾਦਮਿਕ ਅਦਾਰਿਆਂ ਵਿਚਲੀ ਸੈਮੀਨਾਰ ਪਰੰਪਰਾ ਨੂੰ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਦੀ ਹਦੂਦ ਵਿੱਚ ਲਿਆ ਕੇ ਗੋਸ਼ਟ ਅਤੇ ਸੰਵਾਦ ਦੇ ਅਸਲੀ ਅਰਥ ਉਜਾਗਰ ਕਰਨ ਹਿੱਤ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਮਨੁੱਖਤਾ ਨੂੰ ਦੇਣ, ਗੁਰਮਤ ਅਨੁਸਾਰ ਸ਼ਬਦ, ਮਨ ਅਤੇ ਦੇਹੀ ਦੇ ਸੰਕਲਪ ਅਤੇ ਦੂਜੇ ਧਰਮਾਂ ਸੰਗ ਇਸ ਦਾ ਤੁਲਨਾਤਮਕ ਅਧਿਐਨ ਕਰਵਾਉਣ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ 5 ਪਿਆਰਿਆਂ ਦਾ ਸੰਕਲਪ ਅਤੇ ਪ੍ਰਗਟਾਵਾ ਜਿਹੇ ਅਹਿਮ ਵਿਸ਼ਿਆਂ 'ਤੇ ਅੰਤਰਰਾਸ਼ਟਰੀ ਸੈਮੀਨਾਰ ਆਯੋਜਿਤ ਕੀਤੇ। ਜੀਵਨ ਦੀ ਅਟਲ ਸੱਚਾਈ ਮੌਤ ਦੇ ਬਹੁਪੱਖੀ ਆਯਾਮ ਉਜਾਗਰ ਕਰਨ ਹਿੱਤ
काल अबलीक मौत का संकल्प विषय से सैमीनार करवाउण दी ये योजना भी उन्होंने खुद ही उलीकी सी, जिसनों अज वधी टकसाल के वर्तमान मुखी संत बाबा अमीर सिंह जी ने डॉक्टर गुरु भगत सिंह जी की सुचजी रहनुमाई और डॉक्टर जसबीर कौर ते डॉक्टर मेजर सिंह दे भरपूर सहयोग सदका नेपरे चाड़िया है। इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ सिखिज़म अदारा विस्मादनाथ के सदे ते 22-23 मार्च 2006 दौरान जवद्दी टकसाल विखे आयोजित होए इस सैमीनार का उद्घाटन करदिया जवाहर लाल नेहरू यूनिवर्सिटी दिल्ली के प्रोफेसर ऑफ सोशल सिस्टम प्रोफेसर रियाज पंजाबी ने बड़े भावपूर्त शब्दों में कहा कि उन्होंने संत बाबा सुच्चा सिंह जी को बड़ा नेड़ों जानन ते मानन का मौका मिलिया। वो इन्नी नवेकली शख्सियत सन कि उन्हां दी हाजरी ते नेड़ता विच बंदे दा जीवन ही बदल जांदा सी, क्योंकि बाबा जी दा अपना जीवन बड़ा उच्चा ते सुच्चा सी। वो ईरखा दुश्मनी ते बदी नूं मुहब्बत दोस्ती ते नेकी विच बदल देंदे सन। श्री गुरु ग्रंथ साहिब दी विश्वव्यापी पहुँच अते गुरमत अनुसारी सर्बसांझी वालता नूं प्रचारण अते प्रसारण लई उन्हां ने अपना पूरा जीवन ला दिता। प्रोफेसर रियाज पंजाबी ने श्री गुरु ग्रंथ साहिब विच दर्ज फरीद बाणी अते गुरु नानक बाणी दे तुलनात्मक हवाले देंदिया सिद्ध किया कि काल जां मौत गुरमत अनुसार कदे भी भय दा विशा नहीं रहा। इसे उद्घाटनी सैशन दे प्रधानगी मंडल विच शामिल श्री महंत ज्ञानदेव सिंह जी भारत की वैदिक परंपरा नाल जोड़दिया संस्कृत श्लोकों के हवाले नाल सिद्ध करते रहे कि आदि काल तो ही मौत उपर जित अध्यात्म की दुनिया विच अहम विशा रहा है। संत जगजीत सिंह हरखोवाल वालिया ने गुरबाणी विच होई काल वंड नूं बारीकी नाल विचारदिया कहा कि समुच्चा मानव जीवन हुण दे छिण ते ही खड़ा है। मनुखी कर्म इस छिण छिण बीत रही औध नूं सार्थक जां असार्थक बनाउंदा है। टकसाल दे मुखी ज्ञानी अमीर सिंह जी ने सैमीनार विच देशां विदेशां तो आए विद्वानां प्रोफेसरां प्रिंसीपलां खोजियां ते श्रोतियां नूं हार्दिक जीआं आखदिआं सैमीनार दे उदेश नूं वी स्पष्ट कीता कि गुरबाणी अनुसार मौत जां काल भय जां चिंता दा विशा नहीं, सगों परम आनंद दी अवस्था है। ज्योति जोत समाउणा गुरसिखी आशे मूजब सच्चे साहिब नाल इक मिकता दी निशानी है। पहले अकादमिक सैशन दी प्रधानगी उगे सिख चिंतक कवि ते मनोविज्ञानी डॉक्टर जसवंत सिंह नेकी ने की। इस सैशन विच गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी के सबका प्रोफेसर ते भौतिक विज्ञानी डॉक्टर हरदेव सिंह विरक अते अमरीका तो आए रसायण विज्ञानी डॉक्टर सुरजीत सिंह संधु ने अपनी विशेषकता के खेत्र अनुसार गुरबाणी विचलियां बरीकियां नूं विज्ञानक नज़रिए तो पेश करदिआं सिद्ध किया कि अजोके ज्ञान विज्ञान के युग में उजागर हो रही विज्ञानक चेतना की रोशनी विच गुरबाणी नूं वधेरे उचित प्रवेख विच समझा जा सकता है। डॉक्टर नेकी ने कहा कि चिकित्सा विज्ञान की खोज इस नतीजे उपर पुज चुकी है कि आधुनिक मशीनों के सहारे दिल दिमाग ते फेफड़िया नूं लंबे अरसे तक चलाया जा सकता है। फ्रांस का प्रधान चार्लस डिगाल 6 महीने तक मशीनों आसरे ही लटकया रहा, पर निर्णय नहीं हो सकया कि इस समय दौरान वो जिंदा सी जा नहीं। गुरबाणी मूजब मरण लिखाए मंडल में आए तो यह स्पष्ट हो जाता है कि जो भी आया है उस जाना तो जरूर है, पर नाल ही यह भी विचारण योग तत्थ है कि एक सैल की मौत दूजे नूं जिंदगी भी दे रही हुंदी है। उन्हां कहा कि हरेक जीवंदी सत्ता विच कुछ अजिहियां कोशिकावां हुंदियां हन जिन्हां विचली शक्ति वरत के ही वह सत्ता अपने आप नूं संकट की घड़ी विच जीवंदिआं रखदी है। इस लिहाज नाल जिंदगी ते मौत एक परस्पर क्रम है जिस दी होंद एक दूजे ते निर्भर करदी है, भाव जिंदगी ते मौत एक दूजे नाल करिंगड़ी पाई बैठियां हन। मनमुख वास्ते यह भय की अवस्था हो सकती है, पर गुरमुख लई यह परम आनंद की अवस्था है। धरती उपर मनुखता दा आवागमन समुंदर विचलियां लहरां वांग है जो समुंदर विचों उपज के उसे विच ही समा जांदियां हन। ना किधरों कुछ आउंदा है ना जाता है, सब कुछ इत्थे ही मौजूद है, सिर्फ दृष्टि का भरम पसारा है। दूजे अकादमिक सैशन विच चंडीगढ़ तो आई डॉक्टर रेखा झांजी की प्रधानगी हेठ
डॉक्टर सुरजीत कौर चहल पुणे यूनिवर्सिटी ते डॉक्टर जगबीर सिंह दिल्ली यूनिवर्सिटी ने पेपर पढ़े। डॉक्टर जगबीर सिंह ने श्री गुरु ग्रंथ साहिब की बाणी विचों हवाले देंदिया सिद्ध किया कि यह ग्रंथ लोकायत अते वेदांत वर्गियां परस्पर विरोधी दार्शनिक परंपरावां नाल संवाद रचाउंदा होया मानव मुक्ति नाल संबंधित काल अवलीक मौत दे भय नूं संकल्प नूं पलीभांत प्रभाषित करता है। रूहानी धरातल उत्ते इहो तृष्णा जां कामना दी भटकण तों मुक्त होण दी अवस्था मन्नी गई है। डॉक्टर सुरजीत कौर चाल ने जीवन मुक्त सो आखिया मर जीवै मरिया दे केंद्रीय नुक्ते नूं उभारदिआं सिद्ध कीता कि जे मनुख दी मौत तों कुछ घंटे मगरों उस दे अंग दूजे लोकां नूं दान कीते जा सकते हन तां इस तों भाव है कि मनुख शरीरक तौर ते मर के भी पूरी तरह मरदा नहीं बल्कि जिउंदे जी होई मन दी मौत गुरबाणी अनुसार वधेरे दुखदाई अते तरसयोग है। प्रोफैसर रेखा झांजी ने बारदो थदोल नामक बोधि ग्रंथ के हवाले नाल तिब्बतीयन जीवन मार्ग अते प्रसिद्ध विद्वान अंगुतारा निकाया दे विचारां दी पुष्टि करदिआं कहा कि जिंदगी ते मौत इक्को ही सिक्के दे दो पहलू हन। गुरबाणी भी इसे दी पुष्टि करदी है। तीजे अकादमिक सैशन विच दिल्ली यूनिवर्सिटी के विद्वान डॉक्टर सतिंदर सिंह नूर की प्रधानगी हेठ जामिया मिलिया इस्लामिया दिल्ली के इस्लामिक स्टडीज़ विभाग के प्रोफैसर डॉक्टर आई एच आज़ाद फरूकी स्वामी बुधपुरी जी और संत तेजा सिंह खुड्डा जी ने अपने विचार प्रस्तुत किए। प्रोफैसर फारूकी ने इस्लाम और गुरमत के तुलनात्मक अध्ययन के आधार उत्ते मौत ते पीड़ा दे संकल्प नूं उजागर करदिआं दस्सिया कि कुराने पाक अनुसार भी ईमान वालिआं उत्ते जदों कोई मुसीबत आउंदी है तां घबराउंदे नहीं सगों आखदे हन कि असीं जिस वलों भेजे गए हाँ उसे वल वापस परत जाणा है। ललाहीयत दा फलसफा भी गुरमत अनुसार ही है कि साडा जीणा मरना उस खुदा लई वकफ है। चिंगार तो ब्रह्म ज्योत तक महाग्रंथ दे रचैता स्वामी बुधपुरी जी ने काल का सिद्धांत दड़ाउंदे हुए सवाल उठाया कि मौत का अंत किथे है। की मौत अपने आप विच सच्चाई है कि छलावा जां रूपांतरण। जीवत मरै मरै फुन जीवै तां मुखांतर पावै। इस मूल सच्चाई नूं मूल मंत्र दे हवाले नाल विख्याउंदिआं उन्होंने सिद्ध किया कि काल का मूल अकाल है। संत तेजा सिंह खुड्डा जी ने गुरमत की रोशनी विच इन्हां विचारां दी पुष्टि करदिआं अगे तोरिया। डॉक्टर नूर ने श्री गुरु ग्रंथ साहिब विच काल दा चिह्नीकरण विषय ते पेपर प्रस्तुत करदिआं बड़े नवेकले सुर विच विज्ञानक विचार रखे। उन्हां कहा कि काल ते मौत दो वख-वख होंदा नहीं सगों एक दूजे दीआं प्रतिरूप हन। डॉक्टर नूर ने आचार्य शंकर दे वेदांत दर्शन दे हवाले नाल काल दे नौ तत्तां अते मैं ही ब्रह्म हाँ दे असल भाव नूं दार्शनिक चिंतक जे कृष्णा मूर्ति अते डेविड वाहम दे हवालियां नाल खोलदिआं दस्सिआ कि काल नूं आत्म ते मोक्ष नाल संयुक्त करके समझना चिह्न की स्थिति है। प्रसिद्ध जापानी विद्वान हाजीमे नाकामूरा ने भारत विच काल दे संकल्प ते चेतना नूं उचित परिपेख विच समझिआ ते समझाया है जदकि बहुते भारतीय विद्वान भी गुरमुख ते मनमुख नूं दो विरोधी धिरां वजों पछाणदे हन जो ठीक नहीं। असल विच एक दी निहोंद ही दूजे दी होंद विच लुप्त है। 23 मार्च की सवेर नूं पहला सैशन डॉक्टर सुरजीत कौर चाल पुणे यूनिवर्सिटी की प्रधानगी हेठ होया जिस विच डॉक्टर जॉर्ज गिस्पत ने श्री गुरु ग्रंथ साहिब अते ईसाई मत विच काल दा संकल्प अते प्रोफैसर चंद्र मोहन दिल्ली यूनिवर्सिटी ने दक्षणी खिते दे मत अते सिख मत विच काल दा संकल्प विषय ते पेपर प्रस्तुत कीते। डॉक्टर गिस्पत अनुसार ईसाई मत दा बल पदार्थ उत्ते है जदकि सिख मत आत्मक सदीवता ते बल देंदा है। इंटरनेशनल कंपैरेटिव लिटरेचर एसोसिएशन अमरीका दे मीत प्रधान डॉक्टर चंद्र मोहन ने दस्या कि सान फ्रांसिस्को विचला आदिवासी कबीला अकाल उस्तत वेले समर्पित भाव नाल जिवें नचदा गाउंदा है उसका जिक्र गुरु गोबिंद सिंह जी ने अपनी बाणी अकाल उस्तत विच भी किया है। सान फ्रांसिस्को विचले आदिवासी कबीले दे ये लोग अपनी सेक्रेट टैक्सट नूं उवें ही सीना बसीना सामदे आ रहे हन जिवें पुरातन सिंघां विच बाणी कंठ करन ते संभालन दी रवायत रही है।
गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी अमृतसर तो आए डॉक्टर बलवंत सिंह ढिल्लों और रविदास चेयर के मुखी डॉक्टर जसवीर सिंह सावर की प्रधानगी हेठ आयोजित सैशनों में डॉक्टर दविंदर सिंह चाहल प्रोफेसर हरपाल सिंह पन्नू डॉक्टर मेजर सिंह लुधियाना ने पेपर पढ़े। पंजाबी यूनिवर्सिटी पटियाला तो आए गुरमत विद्वान डॉक्टर जोत सिंह की प्रधानगी हुए सैशन दौरान डॉक्टर कश्मीरी लाल जाकिर प्रधान उर्दू अकादमी हरियाणा और डॉक्टर जसबीर कौर पटियाला ने श्री गुरु ग्रंथ साहिब विच काल दा संकल्प संगीत शास्त्री प्रपेख विषय ते पेपर प्रस्तुत किए। विद्वानों की एक मत इस तत्थ विच सी कि श्री गुरु ग्रंथ साहिब अध्यात्मक जीवन जीवन का वो सलीका सिखाता है जिस उपर चल के दुनिया का हरेक प्राणी अपना जन्म सफला कर सकता है। गुरबाणी मुताबक होमे मनुख दे नाल ही उपजदी है पर जदों मनुख गुरबाणी की रोशनी विच इस उपर काबू पा लैंदा है तो वह जीवन मुक्त की अवस्था नूं पुज जांदा है। सूफिया का फना ते बका का मार्ग भी इसे राहों मार्फत तक पहुँचाता है। दुनिया के हरेक धर्म का प्रमुख जोर मनुख की अंदरों शुद्धता नाल संबंधित है ता कि वह रब्बी रजा या हुक्म नाल एक सुर हो सके। सैमीनार के तीजे दिन 24 मार्च के अकादमिक सैशन की प्रधानगी डॉक्टर सतिंदर सिंह नूर ने की जिस विच लाहौर तो आईया बतूल भैं नुसरत बतूल इफत बतूल और कुरलतुन ने इस्लाम और सिख धर्म के तुलनात्मक अध्ययन विचों काल के संकल्प को बखूबी उजागर किया। उन्हें दसिया कि सूफी की परिभाषा सूफ तो उजागर होंदी है। सूफ वो खुरदरा लिबास है जिसनों पहनने वाले खुदा की बंदगी करते उस सदीवी सोहबत विचरते हैं। आम बंदा सिर्फ पांच ज्ञान इंद्रिया नाल वेखदा ते महसूस करता है पर सूफी छेवीं ज्ञान इंद्री संग विचरते हद तो अणहद तक का सफर तय करते हैं। इउं उन्हां सामें जाहर ते बातन दोवें उजागर होंदे हन। इमाम गजाली का हवाला देंदिया इफत बतूल ने मनुखी नफस दियां किस्मां बयान करदिया मनुख विचली दुबधा का भी खुलासा किया ते उस विचों निकलन का राह भी सुझाया। कुरलतुन ने इस्लाम के हवाले नाल शहादत की व्याख्या करदिया आदम तो हज़रत मुहम्मद तक पसरे पैगाम नूं दृढ़ करवाया कि मौत का संकल्प तो बाबा आदम तो ही मनुखी होनी दे नाल जुड़िया होया है। ईसा दे सूली चढ़न तो लैके गुरु अर्जन देव की शहादत ते शहीदां दा विलखण इतिहास रब दे प्यारियां दी मौत उत्ते जित नूं ही उजागर करता है। इन्हां समूह अकादमिक सैशनां विच होई विचार चर्चा नूं पूरी शिद्दत नाल उभारन विच प्रोफेसर हिम्मत सिंह सोही प्रोफेसर अजीत सिंह सिक्का प्रोफेसर इकबाल सिंह प्रोफेसर लाल सिंह हुशियारपुर हरप्रभ शरणबीर सिंह फरीदकोट डॉक्टर बलविंदर कौर नवप्रीत कौर दविंदरपाल सिंह सिमरजीत सिंह डॉक्टर सुजीत पात्र गुरभजन गिल सरूप सिंह अलग अमनप्रीत सिंह बठिंडा डॉक्टर गुरिंदर कौर तलवंडी साबो दविंदरपाल सिंह लुधियाना प्रोफेसर कुलविंदर कौर सदा चरणजीत सिंह नवनीत कौर प्रोफेसर रियाज पंजाबी डॉक्टर दविंदर सिंह चाल तो प्रोफेसर चंद्र मोहन जी ने वक्तन बवक्तन पुछे सवालों के भरपूर सहयोग सदका सैमीनार की सार्थकता विच भरपूर वाधा किया। कुल मिला के इस सैमीनार की निवेकलता यूनिवर्सिटियां ज होर अकादमिक अदारों वालों करवाए जाते सैमीनार नालों इस गल विच निहित है कि इत्थे वख-वख धर्मां धार्मिक अकीदियां ज्ञान विज्ञान के विभिन्न खेत्रां समाज विज्ञानियों ने एक मंच ते एकत्र हो के बेहद सहनशीलता मुहब्बत ते अकीदत नाल एक दूजे नाल अपने विचारां दा वटांदरा करदिआं श्री गुरु ग्रंथ साहिब की सिक्ख्या नूं अमली रूप विच धारण करन दा राह खोजिआ। जिथे अंतरराष्ट्रीय विद्वानां कोल सिखरां दा किताबी ज्ञान सी उत्थे ब्रह्म ज्ञानी पुरशां कोल अंतरीव अनुभव की रोशनी सी। श्रोतियां विच हाजर जग्यासु निरंतर तीन दिन इस ज्ञान अते आत्म ज्ञान की शैबर नाल सरशार होए। श्री गुरु ग्रंथ साहिब उपर हुण तक संसार पद्धर ते होए सैमीनारां विचों ये अपने आप विच पहला ते इको एक नवेकला सैमीनार है जिसने काल उबलीक मौत दे बहुपक्षी आयामों उपर इन्नी निठके विचार कीती है ते सार्थक सिटे प्राप्त किए हैं कि उम्मीद है इत्थे पढ़े गए सारे परचे ते उन्हां उपर हुई विचार चर्चा नूं अदारा विस्माद नाद छेती ही डॉक्टर गुरभगत सिंह ते उन्हां दे सहयोगियों की मिलवरतन नाल छेती तो छेती किताबी रूप विच प्रकाशित करनगे तां कि भविख विच खोजी ते जिग्यासू इस विचार चर्चा तो फैज़याब
ਹੋ ਸਕਣ। ਇਸ ਸੈਮੀਨਾਰ ਦਾ ਆਰੰਭ ਗੁਰੂ ਸ਼ਬਦ ਸੰਗੀਤ ਅਕਾਦਮੀ ਦੇ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਸੁਖਵੰਤ ਸਿੰਘ ਦੀ ਰਹਿਨੁਮਾਈ ਵਿੱਚ ਜਵੱਦੀ ਟਕਸਾਲ ਦੇ ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਵੱਲੋਂ ਸ਼ਬਦ ਗਾਇਨ ਨਾਲ ਕੀਤਾ ਜਾਣਾ ਬੇਹੱਦ ਸ਼ੁਭ ਸ਼ਗਨ ਹੈ। ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਗੁਰਗਿਆਨ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਨਾਲ ਜੁੜੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਦੇ ਸਹਿਯੋਗ ਨਾਲ ਭਵਿੱਖ ਵਿੱਚ ਇਹ ਸੈਮੀਨਾਰਾਂ ਦਾ ਸਿਲਸਿਲਾ ਇਵੇਂ ਹੀ ਨਿਭਦਾ ਰਹੇ। ਇਸੇ ਅਰਦਾਸ ਸੰਗ ਭੁੱਲ ਚੁੱਕ ਦੀ ਖਿਮਾ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।